बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बना रही हूँ पतीले कबाब। इसमें मैंने लिया 1.5 पाव कीमा और 2 ब्रेड के स्लाइस लिए हैं, और ये है आधा चम्मच हल्दी है, आधा चम्मच कुटी हुई मिर्चें और 1 चुटकी बेकिंग सोडा है, 1 चम्मच ज़ीरा है, आधा चम्मच काली मिर्ची है, आधा चम्मच गरम मसाला है, आधा चम्मच लाल मिर्ची है, आधा चम्मच नमक है, 1 बड़ा चम्मच साबुत धनिया है, और ये 1 प्याज है, 2 हरी मिर्ची है, 1 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट है, और ये साबुत धनिया, काली मिर्ची, चाट मसाला ये बाद में जाएगा। और अभी मैं इसमें, और ये 2 टमाटर है, 1 प्याज है, 2 हरी मिर्ची है, ये बाद में जाएंगी, मैं फिर आपको बताऊंगी। और ये कीमा मैं इसमें डाल रही हूँ, और ये सारे मसाले इसके अंदर जाएंगे। और क्योंकि ये है चिकन का कीमा, इसीलिए मैं इसमें 1 चम्मच घी का डाल रही हूँ, चर्बी वगैरह इसमें नहीं है इसीलिए। और ये 2 स्लाइस हैं, इसमें मैं पानी डाल रही हूँ। पानी डाल के फिर इसे अच्छी तरह निचोड़ के फिर इसके अंदर डालेंगे। पानी निचोड़ लेंगे, ये देखिए अच्छी तरह पानी निचोड़ के फिर इसके अंदर डाल के अभी मैं इसे अच्छी तरह मिक्स करूँगी। मिक्स करके 1 घंटा में इसे छोड़ दूँगी, फिर उसके बाद इसके कबाब बनाऊँगी। अच्छी तरह मिक्स करूँगी। मैंने कीमे को अच्छी तरह मिक्स कर लिया। अब मैं इसे 1 घंटा रखूँगी, फिर उसके बाद इसके कबाब बनाऊँगी। मिर्ची और ये जो अदरक लहसुन का पेस्ट है वो डाला है। अब मैं इसे अच्छी तरह मिक्स कर रही हूँ। 1 घंटा हो गया, अब मैं इसके कबाब बना रही हूँ। कबाब बना के फ्राई करूँगी। आज मैं बना रही हूँ पतीले कबाब। ये इसे मैं ना शामी कबाब की तरह बना रही हूँ, क्योंकि फिर ये पकेंगे, फिर ये फूल जाएंगे इसीलिए। और इसमें मैंने थोड़ा सा 1 चुटकी बेकिंग सोडा भी डाली थी, क्योंकि इससे अंदर से बिल्कुल नरम सॉफ्ट हो जाएंगे कबाब, हमारे हार्ड नहीं होंगे। जब तक हमारी वीडियो को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, अच्छे अच्छे कमेंट करें, मेरी वीडियो को फुल देखा करें। अभी मैं थोड़ा सा घी लगा के फिर कबाब बना रही हूँ। मैंने फ्राई पैन चूल्हे पे रख लिया है, इसमें मैं घी डाल रही हूँ। घी थोड़ा सा गर्म हो जाएगा, फिर इसमें मैं कबाब डालूँगी। कबाब मैंने सारे बना लिए। घी यहाँ पे गर्म हो रहा है, थोड़ा सा गर्म हो जाएगा फिर मैं इसके अंदर कबाब डालूँगी। ये आपको पतले लग रहे हैं, जब ये फ्राई हो जाएंगे फिर मोटे हो जाएंगे। ये देखो इतने सारे बने, 1.5 पाव की मैंने। अभी मैं इसको फ्राई पैन में डाल रही हूँ। गैस मैंने मीडियम किया है, क्योंकि ये अंदर से भी गल जाए। गैस मैंने मीडियम किया है। अब इसमें मैं कबाब डाल रही हूँ। बस इतने में डालें, ये फ्राई हो जाएंगे फिर दूसरे डालें। अब मैं कबाबों की साइड चेंज कर रही हूँ। एक साइड से पक गए, अब दूसरी साइड पलट रही हूँ। ये गोल्डन हो गया। कबाब हमारे फ्राई हो गए, और वही तेल जो कबाबों का बचा है ना, वही मैं इसमें डाल रही हूँ पतीले में, और इसको रखूँगी चूल्हे पे। अभी इसमें मैं डाल रही हूँ ये प्याज। प्याज को थोड़ा चलाऊँगी।
बैगन। अभी मैं इसमें टमाटर और ये डाल रही हूँ, प्याज मैंने डाली, हरी मिर्ची, और ये है आधा चम्मच साबुत धनिया, आधा चम्मच काली मिर्ची, आधा चम्मच है चाट मसाला। ये मैं इसमें डालूँगी। टमाटर प्याज को गलाना नहीं है, सिर्फ थोड़े से हल्के से सॉफ्ट हो जाएं, फिर मैं इसके ऊपर कबाब रखूँगी। इसमें मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच सिरका, आधा चम्मच के जितना सोया सॉस, आधा चम्मच चिली सॉस। अब मैं इसे थोड़ा सा चलाऊँगी। अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ कबाब जो हमने फ्राई किए थे, और ये मैं इसके अंदर डाल रही हूँ। अभी मैं इसे मिक्स कर रही हूँ अच्छी तरह। ये देखो, लग रहे हैं ना ज़बरदस्त, ये कितने अच्छे बने। अभी अच्छी तरह से थोड़ा सा मसाले में मिक्स करूँगी। ये देखो, ये टूटे वगैरह कुछ भी नहीं है, और टूटे भी नहीं है। इसे मैंने मसाले में मिक्स कर लिया। अभी थोड़ा सा मैं इसे ढक दूँगी, थोड़ी देर के बाद प्लेट में सर्व करूँगी। ये देखो, हमारे पतीले कबाब तैयार हो गए, और मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ। ये देखो कितने जूसी और कितने अच्छे बने हैं, सॉफ्ट बिल्कुल बने हैं। आपसे लेते इजाज़त, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।